ओमान और दुबई के बाद अब सऊदी अरब भयानक बाढ़ की चपेट में है। सड़कें नदियां बन गई हैं और रेगिस्तान समंदर। जब दुबई में बाढ़ आई थी तो कई लोगों ने वहां बने हिंदू मंदिर को उसके लिए उत्तरदायी ठहराया था, लेकिन सऊदी अरब ओमान में तो कोई मंदिर नहीं बना है, फिर यहां बाढ़ कैसे आई? लोगों को इस प्रश्न का उत्तर देना चाहिए। बाकी मित्रों, अरब प्रायद्वीप के रेगिस्तानी क्षेत्रों में ऐसी भयानक बाढ़ आने का मुख्य कारण है क्लाइमेट चेंज यानी जलवायु परिवर्तन। जैसे जैसे धरती का तापमान बढ़ता जाएगा, ऐसी प्राकृतिक आपदाएं आती चली जाएंगी। आज अरब में आई हैं तो कल कहीं और आएंगी।